तो गाइस फाइनली आ चुका है पल्सर N160 का न्यू मॉडल। तो अभी आप लोगों को इसका एग्जॉस्ट नोट जो है वो सुना देता हूँ। तो ये है पल्सर N160 का न्यू मॉडल 2024 वाला। आप लोग देख सकते हो कि USD के साथ ये मॉडल आया है। तो इसके ऊपर डिटेल में मेरे चैनल पे ऑलरेडी वीडियो है, आप लोग जाके एक बार चेक कर सकते हो, तभी आप लोगों को मालूम पड़ जाएगा इसमें क्या क्या चेंजेस हुआ है एंड इसका प्राइस क्या है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, बाय।